अमेजिंग फैक्ट्स अबाउट स्नीज। एक चीख में मौजूद बूंदें 100 मीटर पर आवर स्पीड से सफ़र कर सकती हैं। एक चीख में से 40,000 बूंदें निकल सकती हैं, जिसमें तकरीबन 2,000 से 5,000 बैक्टीरिया हो सकते हैं। एक बार छींक आने लगे तो आप उसे रोक नहीं सकते। छींक की ताकत आपकी दिल की धड़कन के ताल को बदल सकती है, लेकिन फिक्र मत करें। खराफात के बरक्स, जब आप छींकते हैं तो आपका दिल नहीं रुकता। छींक एक मुकम्मल जिस्मानी वर्जिश है जिसमें गला, सीने, डायाफ्राम और पेट शामिल हैं। कंप्यूटर को बंद करके रीस्टार्ट करने की तरह छींक नाक के माहौल को दोबारा तरतीब देती है, इसीलिए लगातार कई बार छींक आना आम बात है।